Sapratim ordering food. Yukti busy in some of her games. कुछ काम कर लो भाई, कुछ तो काम कर लो. Literally एक कैफे आया है for the change and he still wants that लस्सी. बाहर से पी लेना भाई, कुछ खा. Because we have a Bengali over here, so लस्सी खाते हैं and लस्सी पीते हैं. ये तुम्हारी लस्सी लगी है. हाँ हाँ. अरे आई वॉन्ट टू ट्राई दिस. रुक जाओ, सब्र करो, पूरा बना दे तो ठीक है. सब्र आपके लिए बहुत जरूरी है. वो बेचारे से कॉन्शियसली स्माइल बात कर रहे हैं कैमरे में. So hello guys, so please subscribe to this channel and click the bell icon and never miss any updates. ये डॉक्टर बोल रहा है. हाँ? ये डॉक्टर बोल रहा है. नहीं, मैंने बता दिया, मुझे जो बताना था मैंने बता दिया. चलो ठीक है गाइस, बाय बाय. ट्राई करो तुम पहले वो ट्राई करो. अभी तो कितना अच्छा किल कर रही है इस गेम में. अब देखो. ट्राई करो. ये इजी था अभिनय भैया, बहुत इजी था ये. जब बस बहुत इजी है. फिर आपकी चांस दी. अच्छा भैया डिसाइड करेंगे उस द विनर. अच्छा और तुम्हारा जो ऑर्डर. अच्छा एक सेकेंड, हमने निकाला है. हम लोग पूरा गेम गलत खेल रहे हैं. थे हम लोग गेम गलत खेल रहे थे. गेम स्टार्ट किसने किया? ठीक है, अभी फिर से मैं पूरी जनता से कहना चाहता हूँ कि जो बच्चे 11th में पढ़ते हैं उनको भरोसा नहीं करना चाहिए, और खास कर कॉमर्स वालों से. युक्ति तुम ये क्यों लाई हो? मुझे लगा स्पाइडर है. क्या है? स्पाइडर. इनको लगा स्पाइडर. काका साहब, थैंक यू सो मच. So guys, I'm locked over here और हाँ, ये सब I have to learn. I'm just highlighting my dialogues. Lot of things left, तो I have to do all that right now. तो होगा करेंगे and then we'll see.